तो हे गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताने वाला हूं, अगर आप लोग के MX प्लेयर में ये एरर देखने को मिल रहा है, दिस ऑडियो फॉर्मेट EAC3 इज नॉट सपोर्टेड, तो आप लोग इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। बेसिकली आज की इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं। एंड अगर आप लोग यहाँ पे इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हो, आप लोगों ने बहुत सारी वीडियो को वॉच कर लिया बट आप लोग को सॉल्यूशन देखने को नहीं मिला, तो ट्रस्ट में यार आप लोग वीडियो के एंड तक देखो, आप लोग को सॉल्यूशन मैं बता दूंगा। एंड अगर आप लोग को सॉल्यूशन मिल जाता है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल कॉल पे सेट कर दो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो गाइस देखो, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा ना, मेरे स्टेप को अच्छे से वॉच करना पड़ेगा। अगर आप लोग यहाँ पे स्किप करके वॉच करते हो ना, तो आप लोगों को कुछ भी समझ में नहीं आने वाला है। तो स्टेप बाय स्टेप अच्छे से देखना, वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, मैं आप लोगों को प्रॉपर हिंदी में समझाऊंगा, ठीक है। कोई यहाँ पे अदर लैंग्वेज इंग्लिश में नहीं बोलूँगा, क्योंकि मैंने कमेंट पढ़ा था भाई, बहुत से लोग बोले थे भाई तू बीच बीच में इंग्लिश बोलने लगता है तो हिंदी बोला कर। तो ठीक है, अब से मैं हिंदी बोलूँगा प्रॉपर। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है ना, प्ले स्टोर पर आ जाना है एंड यहाँ पे आप लोग MX प्लेयर को एक बार अपडेट देख लेना। अगर आप लोग को अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, तो अपडेट कर लेना। कई बार क्या होता है, हम लोग यहाँ पे अपडेट नहीं करते हैं, दैट्स वाई यहाँ पे आप लोग अगर ओल्डर वर्जन से किसी मूवी को या फिर किसी भी वीडियो को वॉच करते हो ना, तो वहाँ पे आप लोग को ग्लिच या फिर बग देखने को मिल सकता है। तो मेक श्योर कर लेना आपका जो MX प्लेयर है अपडेटेड वर्जन में होना चाहिए। बट अगर आप लोगों ने अपडेट करके रखी हुई है फिर भी आप लोग को एरर देखने को मिल रहा है, तब किस तरीके से सॉल्व करना है, चलिए मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। तो देखो, अब यहाँ पे बात करते हैं कि आप लोग किस तरीके से सॉल्व करना है। तो इसका एक बहुत सिंपल मेथड है। आप लोग करना क्या ना, और सिंपली किसी भी क्रोम ब्राउजर को या फिर किसी ब्राउजर को ओपन कर लेना। तो मैं यहाँ पे गूगल को यूज करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं गूगल पे सर्च करता हूँ। आपको यहाँ पे गूगल या फिर क्रोम या फिर ब्रेव, जो भी आप लोग ब्राउजर यूज करते हो उसको ओपन कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्च आइकन में सर्च करना है MX प्लेयर कस्टम कोड, ठीक है। यहाँ पे ऐसे सर्च करना है MX प्लेयर कस्टम कोडेक। जैसे आप लोग इतना सर्च कर लोगे, आपके सामने कुछ इस तरीके की वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। अब देखो, यहाँ पे बहुत सारे वेबसाइट हैं, तो आप लोग को घबराना नहीं है। आप लोग को सबसे ऊपर जो वेबसाइट देखने को मिले ना, MX प्लेयर कस्टम कोडिक 2.7.x, तो आप लोग को सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे, अब आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे डाउनलोड का बटन है, डाउनलोड के ऊपर क्लिक मत करना, आप लोग यहाँ पे सिंपली से नीचे चले आना। जैसे आप लोग नीचे आओगे तो आप लोग को यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। जैसे आप लोग नीचे आओगे ना, तो यहाँ पे देख सकते हो डाउनलोड MX प्लेयर कस्टम कोडिक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप लोग सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना। अगर आप लोग के सामने ये एरर देखने को मिलता है ना, तो आप लोग क्या करना, सिंपली से अपने ब्राउजर को यहाँ से रिसेंट से हटा देना एंड यहाँ देना किसी और ब्राउजर से ट्राई कर लेना। मेरे को एरर देखने को मिला था, तो मैं यहाँ पे गूगल क्रोम से ट्राई किया था, हो गया था मेरा। तो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो आप लोग को एरर देखने को मिल सकता है, तो ब्राउजर चेंज कर लेना, आप लोग का एरर सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, आप लोग को ना कुछ इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे मैं फर्स्ट लिंक पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मैं नीचे स्क्रॉल किया, मेरे को इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिल गया। अगर आप लोग को ब्राउजर में नहीं देखने को मिलता है, दूसरे ब्राउजर को यूज कर सकते हो, नहीं तो आप लोग VPN भी यूज कर सकते हो। तो आप लोग को सबसे ऊपर जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है ना, डाउनलोड EXT मेन लिंक MX प्लेयर कोडेक 2.7.0, जो लेटेस्ट वाली वर्जन है ना, आप लोग इसको डाउनलोड कर लेना। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड करके रखी हुई है, जैसे कि देख सकते हो AIO V2.70.0 है, ठीक है। जो भी इसका नेम है, मतलब मैंने इसको डाउनलोड करके रखी हुई है। डाउनलोड करने में आप लोग को सिंपली करना है कि आप बैक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने MX प्लेयर को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से अपने MX प्लेयर को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ MX प्लेयर। तो यहाँ पे मेरा MX प्लेयर ओपन हो चुका है। आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है एंड यहाँ पे ना, अगर आप लोग नोटिफिकेशन अलाउ नहीं किए तो प्लीज़ यार कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे अलाउ एक्सेस के ऊपर क्लिक करके सभी परमिशन को अलाउ कर देना है, अगर आप लोगों ने अलाउ नहीं किया है, ठीक है। तो अगर आप लोग को यहाँ पे इस तरीके का नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलता, जैसे कि देख सकते हो कस्टम कोडेक द फॉलोइंग कोडेक फाइल इज फाउंड, वुड यू यूज दिस फाइल एज कस्टम कोडेक। अगर आप लोग को नहीं देखने को मिलता है तो आप लोग सिंपली से अपने MX प्लेयर को रीस्टार्ट कर देना, आप लोग को ये देखने को मिल जाएगा। जैसे आप लोग डाउनलोड करोगे MX प्लेयर को ओपन करना, आप लोग को ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको करना क्या, यहाँ पे सिंपली ओके के ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे रीस्टार्टिंग हैव टू रीलोड कोडेक, आप लोग ओके के ऊपर क्लिक कर देना। देन आप लोग यहाँ पे MX प्लेयर को ओपन करना, आपका यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग कुछ इस तरीके से अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो एंड कमेंट करके बताओ कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। जिसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो प्लीज़ यार कमेंट करके बता देना। एंड प्रॉब्लम सॉल्व हो तो प्लीज़ यार चैनल को लाइक कर देना एंड वीडियो को सॉरी गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। उल्टा बोल दिया था, कोई ना, होती रहती है गलती सबसे। एंड अगर आप लोग कोई और एरर देखने को मिलता है MX प्लेयर में, तो प्लीज़ यार कमेंट करके बता सकते हो, मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा उसका सॉल्यूशन। तो आज की वीडियो को बस नहीं, मिलते कोई नहीं वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।